हेलो गाइस, ये जो है ये जगुआर है एफ टाइप। ठीक है, V6 इसका इंजन है, 6 सिलेंडर। ठीक है, और इसमें एक्चुअली में क्या है, इसमें है फायरिंग, रेंडमली मिस फायरिंग। ठीक है, और फॉल्ट कोड जो आ रहे थे कई बार वो स्पार्क प्लग के, इग्निशन के, मतलब कि फर्स्ट और थर्ड नंबर यानी कि पहला और तीसरा नंबर का फॉल्ट आ रहा था। फर्स्ट और तीसरे नंबर का इसमें फॉल्ट आ रहा था। ठीक है, पहला और तीसरे का फॉल्ट आ रहा था। तो चेक वेक करा इसको काफ़ी ज़्यादा, मतलब फिर भी इसमें मतलब कि फ़ॉल्ट ये लोग नहीं ढूंढ पाए, ये फ़ॉल्ट क्यों आ रहा है, किस रीज़न से आ रहा है। और ये गाड़ी बहुत ज़्यादा ना, मतलब कि कच्चा धुआं मार रही थी, यानी कि वो जो फ्यूल है वो कंप्रेसर चैम्बर में ना बर्न ही नहीं हो पा रहा है, वो ढंग से वो बर्न ही नहीं हो पा रहा है, वो ब्लास्ट वो कर ही नहीं पा रहा उतना। क्यों? क्योंकि फ्यूल जो है ना, फ्यूल जो इसकी जो मात्रा है ना, जो इंजेक्टर जो इसमें लगे हुए हैं यहाँ पे, वो इंजेक्टर ना मतलब कि ज़्यादा फ्लो कर रहे हैं, तीनों साइड में ज़्यादा फ्लो कर रहे हैं, और स्पार्क प्लग बहुत ज़्यादा गीले निकल रहे हैं। ठीक है, ये इसमें ये दिक्कत थी, और मिस फायरिंग बहुत ज़्यादा थी, और हंटिंग बहुत ज़्यादा कर रही थी, ऐसे बहुत ज़्यादा हंटिंग कर रही थी। ठीक है, तो इन लोगों ने इसका इंजन भी कर दिया 2-3 बार, इसी चक्कर में 2-3 बार इसका इंजन भी हो गया। कई बार इसका काफ़ी सारा इसमें सामान भी डल चुका है, कई सारी इसमें और भी चीज़ें छोटी मोटी डल चुकी है। मतलब कि ये गाड़ी फिर भी आइडलिंग पे ये नहीं आई है। ठीक है, फिर भी ये ठीक नहीं हो पाई है। तो इसमें जो फॉल्ट जो आ रहा था वो स्कैनर में शो ही नहीं कर रहा था, यानी कि जो इसका जो सेंसर जो ख़राब है वो स्कैनर में वो रीड ही नहीं कर रहा था, यानी कि वो ECM को वो रीड ही नहीं कर रहा था कि मैं ख़राब हूँ, पर वो एक्चुअली में वो गलत रीडिंग दे रहा था वो ECU को। ठीक है, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। पहले हम करते हैं इसका स्कैनिंग करते हैं पहले हम इसको। ठीक है, तो मैं आपको स्कैनिंग में दिखाता हूँ फॉल्ट इसमें क्या क्या आ रहे थे पहले। ठीक है, तो अभी हम स्कैनिंग कर रहे हैं इसकी। और वो क्या है ना, वो मैंने इसका कपलर भी मैंने निकाल रखा है। ठीक है, वो कपलर मैंने इसलिए निकाल रखा है ताकि जो गाड़ी की जो आइडलिंग है वो एकदम खड़ी रहे। ठीक है, हिले ना। तो वो तो मैंने चेक कर लिया, इसमें कहाँ पे दिक्कत थी, क्या है नहीं है, वो तो मैंने चेक कर लिया। ठीक है, मैं आपको इस गाड़ी में वो फॉल्ट दिखाऊंगा जो फॉल्ट इस स्कैनर में शो ही नहीं कर रहा था, यानी कि वो सेंसर ECM को रीड ही नहीं कर रहा था वो, कि मुझे क्या करना है नहीं करना है, ECU उसको क्या कमांड देगा, रिमांड देगा, कुछ भी नहीं कर रहा था वो। ठीक है, तो देखो अभी मैंने इसका कपलर निकाल रखा है, ये इसमें फोल्ड आ रहा है। अब फ्यूल रेल प्रेशर सेंसर हाई इनपुट। ठीक है, और फ्यूल टेम्परेचर सेंसर ए सर्किट हाई इनपुट। ठीक है, तो ये जो इसका जो फोल्ड है ना वो मैं आपको दिखाता हूँ। वो एक्चुअली में इसमें वो आ रहा है पेंडिंग में हमारा फॉल्ट। ठीक है, तो ये जो इसका जो सेंसर है ना, ये वाला देखो, ये वाला सेंसर है इसका हाई प्रेशर स्विच। ठीक है, ये रहा, ये इसका हाई प्रेशर स्विच है, ये वाला। ठीक है, ये मतलब कि ECM को ना ये रीड ही नहीं कर रहा कि क्या करना है नहीं करना है, ये अपनी तरफ से ये सेंसर ओके बता रहा है कि मैं ठीक हूँ और इतना फ्यूल देना है, तो उसके अकॉर्डिंग क्या कर रहा है ECU ज़्यादा फ्यूल कंप्रेसर चैम्बर में फेंक रहा है, यहाँ पे इन 3 सिलेंडरों में। ठीक है, यहाँ पे ज़्यादा फ्यूल फेंक रहा है, जिसके वजह से कच्चा धुआं आ रहा है और आँखों में लग रहा है, बहुत ज़्यादा पोल्यूशन कर रहा है। ठीक है, तो अभी ये मैंने क्या कर रखा है, ये मैंने निकाल रखा है। ठीक है, ये मैंने निकाल रखा है, और अभी मैं आपको ये देखो, ये मैंने लगाया नहीं इसको, बस ये लो मैं हटा देता हूँ, ये मैंने हटा दिया। ठीक है, अभी मैं आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ठीक है, थोड़ा सा लंबा क्रैंकिंग लेगी बस। ये देखिए, चेक इंजन लाइट अभी इसी वजह से आ रही है क्योंकि वो सेंसर अपने आप को ओके दिखा रहा था ECU के सामने, और ECU भी उसकी कमांड पे ही चल रहा था, क्योंकि वो हाई प्रेशर पंप वो जैसे वो सिग्नल देगा वैसे वो ECU काम करेगा। तो अभी हमारी देखो, मैं आपको दिखाता हूँ, ये अभी ये गाड़ी नॉर्मल पे है। ठीक है, नॉर्मल यानी कि अभी वाइब्रेट नहीं कर रही है, वाइब्रेशन नहीं है गाड़ी में। ठीक है, जरा सी भी वाइब्रेशन नहीं है। अभी जब थोड़ी गर्म हो जाएगी, रनिंग पे आ जाएगी ना, और थोड़ा RPM थोड़े नॉर्मल हो जाएंगे, फिर भी आप देख लेना, फिर भी ऐसी खड़े रही है। और वो जब मैं कपड़ा लगाऊंगा ना,
तो हंटिंग करेगी नहीं करके, और वो ECU को रीड ही नहीं करेगी वो। ठीक है, तो ये अभी हमारी ना गाड़ी नॉर्मल कंडीशन, मतलब कि नॉर्मल आइडलिंग पे है। ठीक है, और सुई भी अभी ब्लिंक नहीं कर रही है। ठीक है, और ये अभी जो इंजन है ये वाइब्रेशन भी नहीं कर रहा है, हंटिंग नहीं कर रहा है। ठीक है, अब मैं इस सेंसर को लगाऊंगा। ठीक है, तो इसका साउंड ना चेंज हो जाएगा। ये देखिए, ये अब ये वाइब्रेशन करने लग गया। देखो, अब ये वाइब्रेट कर रहा है इंजन, थोड़ा ऐसे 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 वाइब्रेट कर रहा है। ठीक है, अब मैं इसको निकाल दूँगा ना फिर से, तो ये वाइब्रेट ये नहीं करेगा फिर ये। तो ये देखो है, अभी मैं इसको निकालूँगा, ये देखो। तो ये इसमें फॉल्ट आ रहा था, मतलब कि ये फॉल्ट आ नहीं रहा था, इसमें जनरेट ही नहीं कर रहा था इसी इसको, क्योंकि सेंसर अपने आप को ओके दिखा रहा था। और जब सेंसर अपने आप को ओके दिखाएगा तो इश्यू क्या रीड करेगा, कुछ भी नहीं। वो तो कहेगा ठीक है, तो उसी के अकॉर्डिंग काम करना है। तो फिर मैंने इसका लाइव डाटा चेक करा, सब चीज़ चेक करने के बाद मैंने इसका बार का प्रेशर देखा, तो वो प्रेशर काफ़ी ज़्यादा हाई था, 1500। ठीक है, जो इसको प्रेशर जो होना चाहिए था वो होना चाहिए था 500 550 के समथिंग इतना होना चाहिए था, पर ये बहुत ज़्यादा था। और इसी के वजह से इसमें मतलब कि कई बार इसका इंजन भी हो चुका है, 2-3 बार इसका इंजन उतर चुका है, खुल चुका है, बन चुका है, ख़राब पे जा चुका है। ठीक है, फिर भी वही सेम प्रॉब्लम रही है। मतलब ये गाड़ी ठीक ही नहीं हुई है। ये एक छोटे से फॉल्ट की वजह से, जिसके वजह से ये वो फॉल्ट जनरेट ही नहीं हो रहा था। और ये लोग सोच रहे हैं कि पहले और तीसरे सिलेंडर में मिस फायरिंग है, या टाइमिंग ठीक नहीं है, टाइमिंग ओके नहीं है, टाइमिंग की वजह से मिसिंग मार रही है। मतलब काफ़ी सारी इन लोगों ने चीज़ें देखी, चेक करा, डाला, फिर भी नहीं हुई। तो इसमें जो फॉल्ट जो निकला है वो यही निकला है, जो सेंसर अपने आप को ठीक बता रहा था। और ये जब हो जाएगी तो मैं दिखाऊंगा। ठीक है, ये जब सेंसर इसमें डल जाएगा ना, तो मैं ये फॉल्ट जो अभी जो आ रहा है, ये फ्यूल वाला, फ्यूल रेल प्रेशर हाई, ठीक है, ये मैं आपको दिखाऊंगा। ये जब नहीं आएगा, ये सेंसर डालने के बाद। ठीक है, ओके। ये नया सेंसर आ चुका है। ठीक है, तो इसको अब हम लगाएंगे इसमें। ठीक है, ये रहा यहाँ पे इसका पुराना सेंसर। ठीक है, और ये है इसका नया सेंसर। अब हम इसको लगाएंगे, और इसकी जो चाबी है वो है 27 नंबर की। हमारा लग चुका है। ठीक है, ये रहा, ये नया सेंसर लगा दिया है मैंने यहाँ पे। ठीक है, और अब हम करते हैं पहले फोल्ड क्लियर। ठीक है, फिर हम करेंगे गाड़ी को स्टार्ट। लगाता हूँ OBD। तो ये हमारी हो रही है अभी स्कैनिंग। ठीक है, इसके सिम में आ रहे हैं 4 फोल्ड अभी। तो ये हमारी स्कैनिंग पूरी हो गई है। ठीक है, जो इसमें फोल्ड आ रहा था वो अब हम करते हैं इसको पहले क्लियर। ठीक है, तो ECM में जो है वो अभी हमारा तो नोट फोल्ड कोड दिखा रहा है। ठीक है, मैं आपको अभी दिखाता हूँ फिर से दोबारा। तो ये आप देख सकते हैं ECM कंट्रोल मॉड्यूल है, नोट फोल्ड TDC आ रहा है। ठीक है, और अब मैं करता हूँ गाड़ी को स्टार्ट। तो आप देख सकते हो गाड़ी एकदम ठीक, एकदम आइडलिंग कंडीशन पे आ गई है। ठीक है,